मैंने जैसे बताया था आपको, इनके बीच में कार्बन लगता है। देखिए इसके अंदर तितर मरा पड़ा है, देखिए एक हत्या हुई पड़ी है। इसके अंदर गाइस काफी सारी ये जो है ना देखिए, धूल, देखे किस ये तरह देखिए से कितनी मकड़ी बड़ी है इसके मकड़ी है इसके अंदर। अंदर, हत्या हुई हुई है। तो देखे ये जो है मकड़ी। ना, ये इसके अंदर आके मर गई बेचारी, इसने गैप बना लिया तो ये हमिंग करने लगी। वेलकम गाइस, एसके व्लॉग ऑफिशियल में आप सभी का स्वागत है। कैसे आप सब, आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास स्टार्टर है, यहाँ पर ये समरसेबिल का। और इसमें देखिए दिक्कत क्या है, नॉर्मली जो सभी में दिक्कत आती है, सभी इस चीज़ को देखिए मतलब कि बदल कर दिखा देते हैं, लेकिन रिपेयर कोई नहीं करके दिखाता है इसको अच्छे से, बिल्कुल स्टेप टू स्टेप। और वो आज हम दिखाने वाले हैं आपको, पूरी वीडियो इसमें देखिएगा गाइस। प्रॉब्लम है, जैसे इसे ऑन करेंगे इसमें से बहुत तेज आवाज आती है। चल तो नॉर्मल रहा है जैसे चलता है, लेकिन बहुत ज्यादा तेज आवाज है। तो उससे पहले, रिपेयर करने से पहले देखेंगे इसके अंदर काफी ज्यादा गंदगी है, उसको थोड़ा साफ करेंगे। यहाँ ब्लोअर मशीन हम लेके आए हैं और इसको पहले बाहर ले जाकर के साफ करेंगे, क्योंकि हम सफाई के साथ काम करते हैं दोस्तों। गंदगी हमें पसंद नहीं है बिल्कुल भी। तो हम जितना सफाई के साथ काम करेंगे उतना ही अच्छा होता है काम, ठीक है। चलिए बाहर लेके चलते हैं इसको। तो गाइस ये हो चुका अभी साफ, इसको हम देख सकते हैं आप यहाँ पर, इसमें क्या क्या सामान लगा हुआ है इसके अंदर। तो इसको हम रिपेयर करेंगे और आपको दिखाएंगे बिल्कुल। इसमें रिले की जो दिक्कत होती है हम आपको फुल रिपेयर करके दिखाएंगे। तो गाइस यहाँ पर अभी हम इसको जा रहे हैं अंदर लेकर के और इसको रिपेयर करेंगे। हमने साफ कर लिया है और करते हैं इसको रिपेयर। सबसे पहले आपको चला के दिखा देते हैं। बहुत से भाई ये सोचेंगे कि भाई सर आपने चला के नहीं दिखाया, पहले आपको चला के दिखा देते हैं। चलाने के लिए भाई शुरू के 2 तार न्यूट्रल फेज है। यहाँ पर देख लीजिए, आपको पूरा लोगो मिल जाएगा देखने के लिए, न्यूट्रल फेस। यहाँ पे 2 तार लगा लेते हैं। वैसे जो भी वीडियो मिलेगा मैं चैनल पे बिल्कुल जेन्युइन मिलेगी, कोई फेक वीडियो नहीं मिलेगी। बहुत से शक करते हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, लेकिन हमारे यहाँ से बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर 2 तार हमने न्यूट्रल फेस यहाँ पर कस दिए और इसको हम बोर्ड में लगाएंगे। इसको करंट देने के लिए हमने कर दिया, हमने दे दिया है। सबसे पहले इसको, ये OLP है, ओवरलोड प्रोटेक्शन होता है जो, ये हमारे ऑन ऑफ के स्विच हैं। यहाँ देखिए मीटर भी ख़राब है इसका। चलिए ऑन करते हैं। ये देखिए गाइस आवाज़ सुनिए आप, कितनी भयंकर आवाज़ आ रही है। जनरेटर भी फेल है इसके आगे। ये देखिए मतलब कितनी बहुत डेंजर आवाज़ आ रही है। ये देखिए, जब दोस्तों ऐसी आवाज़ आती है ना, तो ये जो प्रॉब्लम रहती है, हमारा एक कंडक्टर होता है इसके अंदर। इसे रिले भी बोलते हैं, कंडक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। तो मैं फिलहाल इसे रिले बोल करके चलूँगा, ठीक है मैंने पर। लेकिन आपको बता दिया क्या चीज़ है, कंडक्टर बोलते हैं, क्योंकि ये आपस में जो आपस में कनेक्शन होता है उनको कनेक्ट करता है, इसलिए कंडक्टर बोलते हैं इसको। रिले का क्या काम होता है, वो 3 स्टेप में होती है। मतलब एक स्टेप नॉर्मल जो पड़ा होता है, दूसरा चलता है, और फिर एक ऑफ। मतलब वैसे तो 2 स्टेप में होती है, 3 में भी होती है, वो डिपेंड करता है रिले कितनी बड़ी है। तो ये कंडक्टर होता है। बहुत से ऐसे रिले सोचते हैं कि कंडक्टर है, देखिए डायरेक्ट यहाँ से भी चल जाते हैं ये, ठीक है ना। तो चलिए दोस्तों खोलते हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम होती है आपको दिखाएंगे लाइव। दोस्तों बने रहें वीडियो में, और जो भी चैनल पे नए बंदे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। ये भी हमारा ही चैनल है दोस्तों, आप बेफिक्र रहिए उस चीज़ से कि ये ऐसा ऐसा। तो आप इसे यहाँ से भी खोल सकते हैं, सर नीचे खोल सकते हैं, लेकिन यहाँ से खोलने कोई बेनिफिट नहीं है। यहाँ से जब खोलोगे आप, जब ये स्प्रिंग जो है ये लूज ना हो, मतलब जब ज़्यादा टाइट हो रही हो, तो यहाँ से खोलने का कोई मतलब नहीं है। इसे खोलेंगे नीचे की तरफ से। तो नीचे से खोलने के लिए हम दोस्तों सबसे पहले यहाँ से पेज को खोलेंगे इसके। इसमें 2 सीटी लगेगी। तो गाइस आपके भी इसमें स्टार्टर में समरसेबिल के कुछ भी दिक्कत आती है तो कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं, आपको सभी समस्याओं का समाधान मिलेगा। चलिए इसे उल्टा कर लेते हैं, क्योंकि पेज उधर की तरफ से हैं इसमें। ये देखिए ये 2 पेज हैं रिले के, कंडक्टर है, तो इसे यहाँ से खोल लेंगे।
तो ये कंडक्टर खुल चुका है हमारा। इसे बैक साइड से कर लेते हैं। ये इसकी बैक साइड, यहाँ 4 पेच खोलने होंगे हमें इसके। तो गाइस ये खुल चुका है, भी दे सकते हैं यहाँ पर। जब ये प्रॉब्लम आती है ना, तो हमें मैं आपको बता देता हूँ, ये होती है हमारी कोर। ठीक है, ये कोर। तो ये जो कोर होती है ना, ये देखिए इसके अंदर तितर मरा पड़ा है, देखिए एक हत्या हुई पड़ी है। इसके अंदर गाइस काफी सारी जो है ना धूल, देखे किस तरह से कितनी बड़ी मकड़ी है इसके अंदर, हत्या हुई हुई है। ये जो है ना, ये इसके अंदर आके मर गई बेचारी, इसने गैप बना लिया तो ये हमिंग करने लगी। चलिए दोस्तों, ये करते हैं इसको, बिल्कुल साफ करेंगे गाइस यहाँ से। इसको ध्यान है आपको, जो यहाँ पर आप ना कंपोनेंट वगैरह जो भी निकाल लो, इसके अंदर से जो भी सामान निकालो वापस आपको वहीं पे लगाना है, कोई आपको नहीं छोड़ना है इसके अंदर। देखिए तो इसमें कितनी बड़ी मकड़ी है, यहाँ पर इसको गैप मिल गया होगा इसके अंदर, जिस वजह से घुस गई थी। मोस्टली हमने देखा गया है कि ये प्रॉब्लम बनती है इनमें, जब बनती है जब इसमें कोई ये कुछ मर जाए, तितर पितर ये चीज चली जाती है, आम बात है। तो आपने सारे लाश निकले इसके अंदर से तो उसके अंदर पंदर सब कट चुके हैं और चित गई इसके अंदर, क्योंकि प्रेशर जो मैग्नेट है, इतनी कैडी बनती है इसके अंदर, बहुत कैडी। और देख सकते हैं यहाँ पर हमने हटा दिया। तो देखिए आज जो मकड़ी है वो किस तरह से पिच गई है इसके अंदर, इसका सत्यानाश हो गया। तो इधर से भी देखिए ब्रश वगैरह से हम इसको क्लीन कर लेंगे अच्छे से। और इसको क्लीन करने के बाद यहाँ पर हम इसको, जहाँ पर है ये वहीं पर इसको हम लगा देंगे गाइज। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, और कंपोनेंट वगैरह जो भी आपको कोई दिक्कत आ रही है या कुछ भी, तो आप वहाँ पर जाकर दे सकते हैं। जो नीचे का कंडक्टर था इसको भी, कोर जो थी है, इनको भी कर लेंगे। चलिए दोस्तों, इतना तक साफ हो गया। उसके बाद में स्प्रिंग लगाएंगे यहाँ पे रख के, जगह बनी होती है इसके अंदर, सही तरीके से रख के इसको साफ नहीं करेंगे। तो ये हमारी रिले की कोयल जो मेन है इसके अंदर, जो कि विद्युत धारा प्रवाहित करके मैग्नेटिक फ्लक्स बनाती है। क्योंकि जब इसके अंदर विद्युत धारा जाएगी तो ये जो कोर होती है इसमें मैग्नेटिक फ्लक्स बन जाते हैं। तो सेट कर दिया हमने, रखेंगे कोर। देखते हैं अगर क्या इसमें हमें सिचुएशन देखने के लिए कैसी मिलती है। अब ज़्यादातर तो ठीक हो जाता है ऐसे ही। देखिए रिपेयर, मतलब कि रिपेयर करना ना एक बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि जो है चेंज तो हर कोई कर देगा, उसको लगा करके दूसरा नया डाल देगा, लेकिन रिपेयर करना बहुत बड़ी देखिए इससे चांसेस बनते हैं कि रिपेयर होने के, नहीं बनते तो आप स्प्रिंग इसमें थोड़ी दबा सकते हैं, उससे रिपेयर हो जाएगा ये। ठीक है, हो जाता है दोस्तों, थोड़ा समय लगता है, तो सुनिए एक बार में ये अब सेट का सेट हो जाएगा काम, तो बिल्कुल थोड़ा समय लगता है इस चीज़ में। ठीक है, तो अभी इसे यहाँ पे टाइट कस लेंगे, अच्छे से टाइट करेंगे, और अभी फिर इसे चला करके देखेंगे चलता है नहीं चलता है। यहाँ पे से बिल्कुल अच्छे से कस लेना होगा हमें। तो ये हमें कस दिया। अब इसको फिर से चेक कर लेते हैं, प्रॉब्लम वही है या फिर कुछ और है, तो वो चीज़ चेक कर लेंगे। तो सेट कर दिया। ये देखिए आपकी आवाज़ जो पहले थी वो बिल्कुल जीरो हो चुकी है। ये देखिए कोई भी आवाज़ नहीं है। अब ये देखिए, बंद कर दिया चला दिया, बंद कर दिया चला दिया। ये देखिए जो पहले आवाज़ आती है, आपने देखिए कितनी भयंकर आवाज़ थी, अब वो पता ही नहीं लग रहा सेट ऑन है नहीं है। देखिए ये देखिए, ये अब कंडक्टर अंदर ही आप देख सकते हैं। ठीक है ना, अब देखिए मैं यहाँ से बंद करता हूँ इसको। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए,
बिल्कुल सही चल रहा है, क्योंकि अभी रखा है, ढिल्ली रिले रखी है, थोड़ी बहुत हल्की माड़ी आपको आ रही होगी। जब रिले को अच्छे से कस देंगे ना, वो भी आनी बंद हो जाएगी। देखिए अब रिले और ऑन है, वैसे भी अभी आ नहीं रही है, इतनी आवाज नहीं आई जितनी पहले तक जितनी भयंकर पहले आ रही थी। ऑन है ये अभी। तो दोस्तों हमारा स्टार्टर पूरी तरह से रेडी हो चुका है, तैयार हो चुका है, ठीक हो चुका है। तो आप भी इस तरह से कर सकते हैं गाइस, बिल्कुल बहुत ही आसानी से। ज़्यादा कुछ नहीं, आपको हमारे चैनल सब्सक्राइब करना और जा करके वहाँ आपको वीडियो देखनी है, फ्री में आपको वहाँ सीखने के लिए काम मिल जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।